एक दोस्त इतनी जोर से छींकता है कि दूसरा दोस्त उछल जाता है। हंसी रोकने की कोशिश करते हुए दूसरा दोस्त मजाक में कहता है, ये छींक तो पूरी इमारत हिला गई। पहला दोस्त जानबूझकर एक और मुबालगा आमेज छींक निकालता है, जिससे दूसरा दोस्त हंसी से बेकाबू हो जाता है। सूरतेहाल मजीद खराब हो जाती है जब पहला दोस्त हर छींक के साथ रॉकेट लॉन्च होने की नकल करता है। दूसरा दोस्त इतना ज्यादा हंसता है कि इसे मुसलसल हिचकियां आने लगती हैं। आखिरी एक जोरदार छींक के साथ दोनों सोफे से गिर जाते हैं और फर्श पर हंसी से लूटपोट होने लगते हैं। आखिरकार वो फर्श पर लेट जाते हैं, ज्यादा हंसने की वजह से थक कर निढाल हो जाते हैं।